breathe. Breathe out. Okay, good. See, was that comfortable? हाँ. Exactly. सांस लो, बाहर. Okay, सांस लो, बाहर. Okay. सांस लो, बाहर. सांस लो, बाहर. सांस लो, बाहर. ओके. सांस लो, बाहर. Hi, I'm Dr. Sudarshan. Thank you so much for watching this video. Please do like and subscribe to our channel. Make sure you share this video with people who need it. यहाँ ओके, चिल में रहना. सांस लो, सांस लो, बाहर. सांस लो, बाहर. Awesome. आराम से, बिल्कुल शाबाश. ऐसे ही रखना. क्रॉस, एल्बोस थोड़ा नीचे. सांस लो, बाहर. Here's a plate, on the left shoulder, okay? Elbow, sorry. Forearm, yeah. इसको बेंड करो और ये आपका फीमेल में कौन से में, इसी में, उसमें है. उससे कोई मूवमेंट रिस्ट्रिक्शन नहीं. इजी. easy. पेनफुल. नी में ना, नहीं मैं नी नहीं कर रहा हूँ. हाँ, मैं हिप का मूवमेंट कर रहा हूँ. ठीक है, रिलैक्स. बस. तो मायोफेशियल ड्रिल्स वगैरह कभी किया नहीं? You can easily come out. But the problem is that, see, problem is not the X-ray. Okay. Problem is your lifestyle. समझ रहे हो आप? आप सोचो. समझ रहे हो? That is definitely something wrong. Okay. So ideally you should be taking breaks frequently. Okay. Okay. Easy. Cracking here. Thanks, I'll be there. शोल्डर जो है इसमें जाता है. सांस लो, बाहर. सांस लो, बाहर. सांस लो, बाहर. वेरी गुड. सांस लो, बाहर. थोड़ा सा क्वाड्रिसेप्स भी टाइट है आपका. हाँ. टाइटनेस है. बेसिकली लेफ्ट नी ज़्यादा है. इजी इजी इजी. चीज से रखो. सांस लो, बाहर. ओके, बाहर. सीधे. रिलैक्स. सांस लो, बाहर. इधर थोड़ा सा ऐसा नीचे रखो.
Very good. Easy. Nice. Bend करो ये नी को. Nice. Easy. सांस लो बाहर. मैं ऐसे करता हूँ दोनों से आवाज आती है. टेक अप द सप्लीमेंट चेक करने का कुछ लॉजिक नहीं होता, क्योंकि देखो क्या है वो नॉर्मली आपको कंटिन्यू लेना ही है. हाँ थोड़ा टाइम तक ना कंटिन्यू रहना चाहिए. इनफैक्ट जब जब आपको ऐसा सिम्टम्स आता है ना तो पहले D3 ले लेने का, समझे. ये जो पैर दर्द हाँ ऐसा ये जो है ये आपका TA टाइटनेस भी होगा, ठीक है. तो मैं आपको ये उसके जो लिए अभी हुआ है ना टाइटनेस, आराम से लूज रखना. ओके. सांस लो बाहर. गुड. आराम से. सांस लो बाहर. सांस लो बाहर. गुड. सांस लो बाहर. वेरी नाइस. बहुत अच्छा. सांस लो बाहर. ओके. Easy, easy, easy. Relax, relax. Yes, चिन पे रहना. सांस लो. वापस एक बार. बाहर. क्या करो? सांस लो. बाहर. Yes. सांस लो. बाहर. Yes. सांस लो. बाहर. ठीक है. यस. इजी. घुटना मोड़ो. ऐसे आराम से लूज रखना. लूज. सांस लो बाहर. यस. लूज. यस. गुड. रिलैक्स करो. टाइट नहीं करना है. पीछे आना है. पीछे आओ. पीछे आओ. हाँ वेरी गुड. ऊपर देखो. ऊपर. हाँ ऐसे ऐसे. हाँ वेरी गुड. ओके. बैक स्ट्रेट. सामने देखो. चेयर